नमस्कार दोस्तों, प्लम्बर दोस्त में आपका स्वागत है। तो गाइस, जो हमारी ये एयर पाइप था इसने बंदरों ने तोड़ दिया। ये जो आप एयर पाइप देख रहे हो जो ज़मीन के लेवल से है, इसको किस प्रकार काट के हमने निकाला, पूरा वीडियो अंत तक देखिए। थोड़ा वीडियो लंबा है लेकिन आपको पूरा वीडियो समझ में आ जाएगा कि इस प्रकार अगर ज़मीन में थोड़ा सा भी लाइन दबा हो और एयर पाइप अगर आपका ऐसा टूट गया हो या किसी भी प्रकार का जॉइंट आपका इस प्रकार से टूट गया हो तो इसे जॉइंट कैसे करें, वीडियो अंत तक जरूर देखें जिससे आपको पूरा वीडियो समझ में आ जाएगा। उससे पहले हमने एक नया चैनल खोला है, जाके प्लीज उस चैनल को सब्सक्राइब करिए। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। फैक्ट दोस्त नाम से इस चैनल का हमने नया फैक्ट के बारे में हम उस पर जानकारी देंगे, तो वीडियो अंत तक देखें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।